देख सकते हैं कांटे किस तरह पकड़ रहे हैं। कह रहे हैं यहीं रुक जा भाई, लेकिन हम भी जिद्दी हैं, हम कह रहे हैं इधर नहीं रुकना भाई। एक साल बाद, जी हाँ पूरे एक साल बाद मैं फिर चला जंगल की ओर कैंपिंग करने। एक लंबा अरसा हो गया है। कभी हर महीने मेरा बैग तैयार रहता था, कभी हर हफ्ते मेरा बैग तैयार रहता था, लेकिन आज जंगल मुझे पहचानेंगे कि नहीं पता नहीं। आज जंगल में सिर्फ हम होंगे, मैं होऊंगा, मेरे दोस्त होंगे, वहाँ के पेड़ होंगे। कभी कभी ज़िंदगी इतना तेज़ दौड़ती है कि आप वो काम ही छोड़ देते हैं जो आपको ज़िंदा महसूस कराते थे, और हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो आज फिर से मैं उसी रास्ते पर चल पड़ा हूँ। तो चलिए चलते हैं। हवा बदल गई हैं, आवाज़ें बदल गई हैं, अब हमारा मूड भी बदलने वाला है। भाई साहब कुछ सेकंडों के लिए रुक जाओ और जरा ये नज़ारे देखो, ये खूबसूरती देखो प्रकृति की। ये चारों तरफ हरी भरी वादियाँ, शायद ये नज़ारा बार बार देखने को नहीं मिल पाता है। कैमरे में इसका 10% भी शायद कैप्चर हो पा रहा है या नहीं, लेकिन जो आंखों से हम देख पा रहे हैं उसको शायद मैं जुबान से बयां नहीं कर सकता। आप देख रहे होंगे मेरे पीछे की तरफ में खूबसूरत, जितनी तारीफ करें उतना कम है। हिमांशु जी से ही पूछेंगे कैसा आप हेलो महसूस कर रहे हैं। हेलो गैस, कैसे हैं आप लोग। तो आज धीरज के साथ कैंपिंग कर रहे हैं हम। बहुत अच्छा लग रहा है हमें, बहुत ही सुहाना मौसम हो रहा है और इसका आनंद ले रहे हैं हम, बहुत इंजॉय कर रहे हैं। और देखो आगे हमारे साथ बने रहे क्या क्या होता है। और अभी गाड़ी हमारी यहाँ तक पहुँची है, एक दूसरी वाली जो थी थोड़ा इसके नीचे है। अब इससे आगे को शायद नहीं ले जा पाएंगे, आगे को है नहीं जगह बिल्कुल भी ले जाने के लिए। और अब इधर से अपना पैदल रास्ता शुरू होता है, एक अच्छे व्यू की तलाश में। कुछ इस तरह के रास्तों से, इन झाड़ियों से, इन कांटों से निकलना पड़ रहा है। देख सकते हैं कांटे किस तरह पकड़ रहे हैं। कह रहे हैं यहीं रुक जा भाई, लेकिन हम भी जिद्दी हैं, हम कह रहे हैं इधर नहीं रुकना भाई, मंजिल हमारी कहीं और है, यहीं से निकलना पड़ेगा। बट यहाँ भी कांटे कांटे भरे पड़े हैं, यहीं से आना पड़ेगा लग रहा है यार। एक साल का इंतजार और बदले में मिला हमें ये नज़ारा। गाइस फाइनली आज रात टेंट हमारा यही लगने वाला है। प्रदर्शन 5 स्टार जो होटल का व्यू होता है, नज़ारा होता है वहाँ, वो वाकई में जो असली अगर फील करना है तो ऐसी जगह आओ, तब वो अच्छे से फील होता है। पंकज भाई देखिए आते ही कुछ अलग करने की कोशिश करने में लग गए हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये अभी टेंट जल गया था, ये ऐसी हरकतें इनकी हैं। और यहाँ पे सबसे बड़ी जो जंगल में जब आते हैं लकड़ी की प्रॉब्लम होती है। लकड़ियाँ यहाँ पे भरपूर मात्रा में है और वो भी सूखी हुई हैं। तो बनी रही हमारे साथ और आगे का नज़ारा देखते रहिए। बाकी पंकज भाई से हम मुलाकात करते हैं, क्या कहते हैं वो। जब हम कैंप साइट पर आते हैं सबसे पहला वहाँ पे अपना रसोई का निर्माण करना रहता है,
क्योंकि सबसे जो मुख्य चीज़ है वो यही है, और वही हमारे पंकज भैया यहाँ पे कर रहे हैं। इसके लिए हमने सिविल इंजीनियर बुला रखा चेहरे की खुशी देखिए, ये देखिए क्या भरपूर जोर लगाया हुआ है एक चूल्हे के निर्माण में। भाई साहब आप क्या करेंगे ये बताओ, खाली फोटो शूट करवाएंगे या? भैया हमारे साथ जुड़िए, हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए और हमारे साथ कैंप करने आइए, आपको बहुत एंजॉय कराएंगे हम, और ज़िंदगी का जो असली मज़ा है वो हम आपको देंगे। तो भाई लोग अपना फाइनली सेटअप रेडी हो चुका है और अपना चूल्हा बन चुका, आग जल चुकी है। अब बढ़िया से थोड़ी देर बैठते हैं, चाय बनाते हैं, चाय पीते हैं, इसके बाद आहे की तैयारी करते हैं। बने रहिए हमारे साथ, अब तक का बने हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए और वीडियो को समझ रहे हो ना, समझ गए ना, समझ गए। उस कढ़ाई को हम वहाँ भी लेके जा चुके हैं। ये देख सेटअप कुछ इस तरह है हमारा यहाँ पे, और सब्जी काटना शुरू कर दिया है। इस कढ़ाई को ना सान वहाँ भी लेके जा चुके हैं। कहाँ को? घर पर ये काम दोस्तों रोज होता है, लेकिन यहाँ लगता है कि ये कुछ पहली बार ही हो रहा है। शायद जगह बदलने से हमारा नज़रिया भी बदल जाता है। और पंकज भाई के चेहरे पे मुस्कान जो है अभी तक नहीं है, अब तो रोने लग गए हैं। प्याज काट रहा हूँ, साले मुस्कान होगी क्या? मुस्कान कौन सी मुस्कान भाई? मुस्कान वही वाली जिससे तुम परसों रोज बात कर रहे थे, याद है? हमें याद है, उस मेले में मिले थे। अच्छा वो मुस्कान, ये जहाँ पे बाइक पे घुमा रहे थे और किसी गांव वाले लड़के ने देख लिया था। ओहो। पंकज भाई बताओ जरा, हमें कुछ पता ही। काट काट ले जा रहे हो? कितना काट दिया? पंकज काटते अच्छा हो यार तुम। एक उसका भी काटा था, याद आया। किसका भाई, किसका? कौन सी हो? उस वाली रोड में रोड किनारे घर था। बच के रहना। हाँ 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 पंकज, रोड किनारे घर था। रोज शाम को एक कॉल पंकज का चेहरा मुस्का जाए। वो देखिए आ गई मुस्कान चेहरे पे। चाय का मज़ा बहुत अलग आता है, खासकर इस खूबसूरत वादी में। तो चाय यहाँ पे रेडी। और वाले क्या? और उबालो ना यार। ओह खट करो, जलाओ। थोड़ा उलियो। आग सेट है, खाना बनना शुरू हो चुका है। जंगल के बीच पत्थरों पर बने हुए खाने का स्वाद कुछ अलग ही आता है दोस्तों। इसके सामने बड़ी सी बड़ी रेस्टोरेंटों का स्वाद फीका है। आप उसको तब महसूस कर सकते हैं जब आप यहाँ पे आ सकते हैं। क्यों सर साहब, क्या कहेंगे इस बारे में आप? ये देखिए सून की कला देखिए।
कंटेंट तबीयत बनी है वाह वाह क्या आनंद आ रहा है। खाता ही जाता है, खाता ही जाता है, पेट भरता ही नहीं है। फोन में नेटवर्क भले ही कम है, लेकिन साथ वालों के साथ शाम का माहौल एकदम ज़बरदस्त है। हमारा कढ़ाई पनीर सुकून की शाम पंकज भाई के नाम। हमारे भाई साहब को यूनिक तरफ से खाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं। अब इन्हें कुछ ग्रेवी बना के डिब्बे में डाल रहे हैं। एक व्हील टिप है। और ये भाई साहब हमारी सलाद काटने में लगे हुए हैं। बाकी अरे दोस्तों, एक बात करनी थी आपसे। हमारे साहब के लिए शादी की उम्र हो चुकी है, इनके लिए लड़की ढूंढनी है। अगर किसी के कांटेक्ट में है तो बताइएगा। ठीक है, लड़की की हमें बहुत आवश्यकता है। ऐसे कैंपिंग में हमारे साथ आएंगी और बहुत इन्जॉय ऐसे ही कैंपिंग में जो है जो भी है। अब साथ में जाएंगे तो कैंपिंग करेंगे और ऐसे ही इन्जॉय किया जाएगा। एक तरफ पंकज भाई हैं, ऐसे सब्जी बना रहे हैं, आग ऊपर तक फैला दे रहे हैं। ये देखिए, ये तो कुछ न कर रहे हैं बंद घाट इतना जला दिन में वो कौन बोले देख सारी देखने देखो ये तो सारी तो नहीं बता ठीक है। डाल दे, सब डाल दे। ज़्यादा में गिनने में आएगा इतनी बचा दी। अरे डाल देना, बचा क्या करेंगे उसको, ना मत सोच। रात करीब है, बस कुछ पल की देरी है, उसके बाद अंधेरी रात शुरू हो जाएगी। उससे पहले हम अपने भाई के पास जाते हैं। वो एक बहुत बढ़िया शायर हैं। हम उनसे कहेंगे कृपया एक शायरी सुनाइए हमारे लिए। इधर पे जो महफिल बनी हुई है उस पर 4 चांद और लग जाए, 5वां भी कुछ देर में वहाँ पर आ ही जाएगा। जाते हैं अपने भाई साहब के पास। सर जी बिल्कुल बताइए। हमने आपकी शायरी यहाँ काफ़ी सुनी है, तो क्या एक शायरी अभी और सुना सकते हैं? जी बिल्कुल, आपको एक शायरी हम सुनाएं तो शायरी कुछ ऐसी है कि जैसी मेरी हालत है, कि जैसी मेरी हालत है तेरे इश्क पे लानत है, कि वाह, जैसी वाह। मेरी हालत है तेरे इश्क पे लानत है, तुझको क्यों ही बुरा लगेगा, तुझको क्यों ही बुरा लगेगा, दिल तोड़ना तो तेरी आदत है। वाह भाई तो वाह। कैसी लगी कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। न कर माल देखो तू। ये ग्रेवी कुछ इस तरह बन गई है। चेहरे की सीरियसनेस देखिए। दिलवन पड़ना यार। ग्रेवी देखो ये।
यार दूध फाटते थोड़ी ना। पतना यार, मोती है वो, अमूल मोती। अंतिम चरण पर मक्खन डलता हुआ पनीर पर। जरा चेहरा दिखाओ और एक्सप्रेशन दिखाओ मुंह का। हमें लेना पड़ेगा क्या? बहुत सही है। नून बड़ू ना, नहीं सब सही है। हैं? हैं? भाई साहब, खाना तैयार है और थालियों में डल चुका है। मेरा सोई थी ना। वाव, मिर्च ना है पनीर, बस अब खाने की देरी है। चावल बहुत सही खिलाया ना। बढ़िया हो रखा है भाई। चावल किसी को आना हो तो आ जाओ, जल्दी आइए। चलो दोस्तों, अब हम खाना खाते हैं।